After Cyrus Mistry's death in a car accident, people are in the dilemma of whether even driving a car is safe or not. As Mr. Cyrus was traveling in the world's safest SUV, the Mercedes GLC. His accident came as a shock to the automobile companies as well. According to some media reports, his passenger airbags did not deploy, which led to his death. While some reports say that he was traveling unbelted, which led to the accident. But was the non-deployment of airbags the cause of death? Or what happens to the passengers in an accident? We talked to Tutu Dhawan, the famous auto expert, to know the real science behind the deployment of the airbags and what happens in such a collision to the passengers. What was the cause of the accident? ये ना सीट बेल्ट पहनने से पीछे से ऐसा बड़ा हादसा हो गया. दिस इज़ एक्चुअली अ रिपीट ऑफ 25 years बैक जो प्रिंसेस डायना का एक्सीडेंट हुआ था. वो भी पीछे की सीट पे बैठे थे. दे वर ऑल्सो ट्रैवलिंग एट हाई स्पीड और वो भी दोनों जो पीछे के ऑक्यूपेंट्स थे दोनों दे डाइड बिकॉज ऑफ द. And are there any airbags for the passengers on the back seat? देखिए पीछे स्पेसिफिकली पैसेंजर्स के लिए कोई एयर बैग नहीं है. बाकी कर्टन एयर बैग्स होते हैं जो साइड्स के ऊपर गाड़ी के खुल जाते हैं. वो इम्पैक्ट को बचाते हैं इन केस साइडवेज कोई आदमी स्वे करे या पैसेंजर स्वे करे. What happens if the rear passengers don't wear any seat belt? बाकी जो सीट बेल्ट नहीं पहने तो द बॉडीज लर्च फॉरवर्ड टूवर्ड्स द विंडस्क्रीन. अब आप इस गाड़ी की बात कर रहा हूँ. फॉर इंस्टेंस इट वाज ट्रैवलिंग एट 150 किलोमीटर एन आवर और ये सडनली एक गाड़ी रुक जाती है तो जो अंदर लोग बैठे हुए हैं दे आर स्टिल ट्रैवलिंग एट द सेम स्पीड. तो उनकी जो बॉडीज़ हैं दे गो फॉरवर्ड्स एट दैट सेम स्पीड मल्टीप्लाइड बाय 4 to 5 times द वेट ऑफ दैट. तो वो तो बहुत जाके बड़ा वेट बन जाता है. और इनके साथ भी ऐसा ही हुआ है कि आप देखेंगे विंड स्क्रीन स्मैश हो गई है. बॉनेट बिल्कुल सही है. इसका मतलब ये है कि अंदर से ही इम्पैक्ट विंड स्क्रीन को आया है जिसके साथ वो टूटी है.